अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो के साथ फिर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। ये फेस मास्क डॉक्टर जो बनाया गया है ये कुछ इस तरह से है कि इसके ऊपर ये फूल लगे हुए हैं, ये देखिए, और इसके दोनों तरफ ये बटन जो बनाए हैं ये भी हमने खुद बनाए हैं। उस सूरत में जब आपके पास एक जैसे बटन ना हो तो आप ये खुद घर में बटन बना सकती हैं एक और कलर में। इस तरह से ये दिखेगा और इसके दोनों तरफ हमने ये डोर बनाई हुई है ताकि जब अगर आप इसको पहने तो ये महफूज रहे, ये भी ना गिरे और फेस मास्क भी ना गिरे। इसको पहनने का तरीका ये है कि आप इसको फेस मास्क की डोर को यहाँ रखिए और ये जो डोर हमने बनाई हुई है इसको बटन के ऊपर से इस तरह से गुजार लीजिए। दूसरी तरफ से भी इसी तरह से डोर को आपने कान से उतार के यहाँ लगाना है और बटन के ऊपर से गुजार देना है ऐसे। महफूज तरीका ये ज़्यादातर हिजाब पहनने वालों के लिए है कि वो हिजाब के ऊपर ही इसको पहन सकती हैं। अगर इसका हम साइज़ नापें तो इसका साइज़ तकरीबन 6 इंच तक है और इस तरह से अगर हम इसका साइज़ नापें तो ये तकरीबन 16 इंच तक है। चौड़ाई में इसका साइज़ तकरीबन 1 इंच और सेंटीमीटर में इसका साइज़ जो है तकरीबन 2 सवा 2 सेंटीमीटर तक है। चलें फिर हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि ये किस तरह से बनाया जाता है और इसको बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। इसके लिए हमें ऊन, क्रोशिया 3 नंबर का, सुई, कैंची और ये जो बटन है ये हम खुद बनाएंगे। स्लिप नॉट, छः चेन, 1 2 3 4 5 6। पहली चेन को छोड़कर दूसरी चेन के अंदर सिंगल क्रोशिया, ये लाइन हम सिंगल क्रोशिया की मदद से मुकम्मल करेंगे। 2 3 4 और ये 5। एक चेन और इसको घुमा लीजिए, सिंगल क्रोशिया, 1 2 3 4 और ये 5वां सिंगल क्रोशिया। एक चेन, फिर से घुमा लीजिए। अब ये तीसरी लाइन है सिंगल क्रोशिया की, 1 2 3 4 और ये 5 सिंगल क्रोशिया के बाद यहाँ पर हम 8 चेन बनाएंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8। अब 1 2 3 4, चौथी चेन के अंदर 5 डबल क्रोशिया, 1 2 3 4 और ये 5। अब हम इसके अगली चेन के अंदर यहाँ पर 3 डबल क्रोशिया, 1 2 3। अब इससे अगली चेन के अंदर 3 डबल क्रोशिया, 1 2 3। अब इससे अगली यहाँ पर चेन के अंदर भी 3 डबल क्रोशिया, 1 2 3। अब ये देखें ये चौथी और आखिरी चेन के अंदर यहाँ पर भी 3 डबल क्रोशिया, 1 2
2 और ये 3। इस तरह 4 मरतबा 3 डबल क्रोशिया, 3 3 3 3 और ये 5। अब हमने यहाँ पर पहले स्टिच के अंदर एक डबल क्रोशिया इस तरह से बनाना है। ये दूसरा डबल क्रोशिया, ये तीसरा, ये चौथा और ये पांचवा। ये इस तरह से बनेगा। आप चाहें तो इसको थोड़ा सा इस तरह सेट कर लीजिए, इस तरह से। एक चेन और इसको वापस घुमा लीजिए और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाइए। फिर से 5 सिंगल क्रोशिया, 1 2 3 4 ये 5। एक चेन, वापस घुमाइए, ये दूसरी लाइन, 1 2 3 4 5, एक सिंगल क्रोशिया, एक चेन, वापस घुमाइए और 5 सिंगल क्रोशिया, 2 3 4 ये 5। ये इस तरह से लाइन मुकम्मल हो जाए तो यहाँ पर आपने 8 चेन बनानी है। 1 2 3 4 5 6 7 8। फिर उसी तरह 1 2 3 4 चौथी चेन के अंदर आपने 5 डबल क्रोशिया बनाने हैं। 1 2 3 4 ये 5। अब इससे अगली चेन के अंदर यहाँ पर 3 डबल क्रोशिया, 1 2 3 और फिर इससे अगले चेन के अंदर यहाँ 3 डबल क्रोशिया, 1 2 3। अब उससे भी अगली चेन पर ये देखिए यहाँ 3 डबल क्रोशिया, 1 2 3। अब ये जो लास्ट चेन है हमारे पास, इसमें भी 3 डबल क्रोशिया, 1 2 और ये 3। यहाँ पर भी हमने ये सेट इस तरह से 3 3 3 3 का ये मुकम्मल किया। अब हम यहाँ पर पहले स्टिच के अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे और ये लाइन भी हम डबल क्रोशिया की मदद से मुकम्मल करेंगे। 1 2 3 4 और ये 5। एक चेन बनाएं और इस तरह से आगे बढ़ते जाएं और ये लाइन भी हम इसी तरह मुकम्मल करेंगे। ये देखिए खूबसूरत से फूल। चलें फिर हम आगे भी इसको इसी तरह से बनाते हैं और मुकम्मल करते हैं। ये देखिए मुकम्मल हो गया और इस पर 7 फूल बने हैं। आपको जितनी लंबाई चाहिए उस हिसाब से बना लीजिए या कम कर लीजिए। अब हम इसके आखिर में यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे।
एक, दो, तीन, चार और ये 5। एक चेन वापस घुमा लीजिए, एक, दो सिंगल क्रोशिया, 3, 4, ये 5, एक चेन और ये तीसरी लाइन है इसकी। अब एक सिंगल क्रोशिया, 2, 3, 4 और ये 5, एक चेन वापस और ये आखिरी है सिंगल क्रोशिया, 1, 2, 3, 4 और ये 5। अब हम यहाँ पर 12 चेन बनाएंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 और इसके इस आखिरी सिरे पर यहाँ पर हम स्लिप स्टिच की मदद से इसको मुकम्मल कर लेंगे इस तरह से। डोर को हम थोड़ा सा लंबा काटेंगे और इसकी मदद से हम बटन लगा लेंगे। ये मुकम्मल हो गया, ये देखिए। अब हम यहाँ पर बटन लगाते हैं। अब हम बटन बनाएंगे, उसके लिए डोर थोड़ी हम ज़्यादा रखेंगे। इस तरह से अपनी उंगली के ऊपर क्रॉस का निशान बनाकर ऐसे, और फिर एक इसके ऊपर एक और चेन ले लीजिए, उंगली से उतारें और इसके अंदर 8 सिंगल क्रोशिया बनाने हैं। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और ये 8। इसको डोर को थोड़ा खींच लीजिए और ये पहली सिंगल क्रोशिया के ऊपर से इस तरह से लेते हुए स्लिप स्टिच की मदद से इसको बंद कर लीजिए। एक चेन। अब ये जो जहाँ हमने चेन ली थी यहीं पर हमने क्रोशिया को दाखिल करते हुए एक सिंगल क्रोशिया बनाना है ऐसे, और यहीं पर आप निशान लगा लीजिए ताकि आपको याद रहे कि यहाँ पर हमने स्लिप स्टिच की मदद से इसको मुकम्मल करना है। ये 2 हो गया, 3, 4, 5, 6, 7 और ये 8 सिंगल क्रोशिया हो गए। इस स्लिप स्टिच को इसको निकाल देंगे निशान को, और यहाँ पर हम स्लिप स्टिच की मदद से इसको बंद करेंगे और ये देखिए ये गोल सा बनना शुरू हो गया है। डोर को हम लंबा काटेंगे, इसकी मदद से हम इसको सिएंगे। ये देखें, सीने से पहले हम यहाँ क्रोशिया को दाखिल करके, ये देखें सुराख है, ये जो डोर जो हमने पहले से लंबी रखी थी इसको हम अंदर की तरफ खींच लेंगे ऐसे, और इसको खींचने के बाद इसको हम टाइट करेंगे। देखें, और ये जो डोर है जो हमने सिंगल क्रोशिया के ऊपर से बनाई थी, इसके साथ हम सुई की मदद से इसको सिएंगे ऐसे। अब ये देखें, हर सिंगल क्रोशिया के ऊपर एक ये 2 वी शेप बने हुए हैं, एक आगे एक पीछे,
तो हमने ये जो बाहर का वाला वी शेप है यहाँ से हमने सीना है इसको, इस तरह से। 2 हो गए, 3, 4, 5, 6, 7 और ये 8। ये 8 हो गए। ये देखिए यहाँ से हमने स्टार्ट किया था, यहाँ से। अब हम इसको डोर को गोल गोल घुमाकर इसके अंदर भर लेंगे। इस तरह से। और इसको हम खींचेंगे। ये देखें मुकम्मल बॉल बन गया है। अब इसको हम बाकी को भी सी लेंगे इस तरह से। और ये डोर जो है इसकी मदद से तो हम जो फेस मास्क बैंड बनाया है वहाँ से इसको हम सिलाई कर देंगे। ये देखिए खूबसूरत सा बॉल। बटन लग के फेस मास्क एडॉप्टर मुकम्मल हो गया। मुकम्मल होने के बाद ये हमें इस तरह से नज़र आएगा। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। बहुत जल्द अपनी नई वीडियो के साथ फिर आऊँगी। तब तक के लिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम।